अरे ये देखो यहाँ पर तो पटरी पे ट्रेन चल रहा है। अब ये देखो इतना रेस में ट्रेन चल जा रहा है। अब ये ट्रैक्टर कैसे निकलेगा यहाँ से? अब देखते हैं ट्रैक्टर को। अब देखते हैं ट्रैक्टर और ट्रेन टकराता है, कौन गिरता है। यहाँ पर देखते हैं ये ट्रेन तो चल रहा है पूरा रेस में और यहाँ पर ट्रैक्टर भी खड़ा है ये लेकर के। और देखते हैं कि कौन यहाँ पर गिरता है। सबसे पहले क्या करते हैं, ट्रैक्टर को चालू करते हैं और चलते हैं। देखते हैं ट्रेन धक्का मारेगा ट्रैक्टर को और ट्रैक्टर गिरेगा। फिर ट्रैक्टर उठेगा कैसे? पहले चलो ट्रैक्टर देखो ट्रेन कैसे ट्रैक्टर को इधर गिरा दिया। देखो ट्रैक्टर गिर गया। अब तो ट्रैक्टर निकलेगा कैसे? और ट्रेन तो चल ही रहा है, ट्रेन तो गिरा नहीं। ट्रेन में बहुत ज़्यादा पावर होता है और ट्रैक्टर में कम पावर होता है, इसलिए ट्रैक्टर इधर गिर गया और ट्रेन देखो चल रहा है, ट्रेन नहीं रुका है।